सब देखने वालों को रेहान की तरफ से सलाम। फ्रेंड्स, आज हम लोग जाने वाले हैं ननकाना रिजॉर्ट। वहाँ पे जाके आप लोगों से मिलता हूँ। उतनी देर आप लोग रास्ते का व्यू एंजॉय करें। It's your boy. Yeah. अभी हम लोग इधर आ चुके हैं। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। अभी अंदर जा रहे हैं, चेक करें। ये इस तरफ से अंदर जाएंगे, इस तरफ से पता नहीं किधर को जाते हैं। इधर चलते हैं। वही ये इधर से एंट्री है, टिकट लेके अंदर जाते हैं। मेरे सामने शीशा लगा है। अंदर जा रहे हैं। देखो इसके अंदर क्या है, रेड गोल्ड फीट, मेरा पता नहीं क्या लिखा हुआ है। चेक करें। इनका नाम तो नहीं पता, चेक करें कैसे लग रहे हैं। चीज़ें भी, दुकानें भी आप लोग यहाँ से खरीद सकते हैं। चीज़ें वगैरह पता नहीं है किसकी कब्र है। यहाँ पे एक और शॉप है, यहाँ पे बैठने वगैरह की जगह। आप लोग चीज़ें खा भी सकते हैं अपनी। वो सामने जानवर भी देखते हैं क्या उसमें। ये देखें झूले हैं इधर। फिर सामने कैंटीन है, कैफेटेरिया। वो सामने रेस्टोरेंट है। यहाँ पे दुकानें वगैरह हैं और भी। यहाँ पे गेम भी है। रेस्टोरेंट है। डबल बास्केट देखो क्या किया है। शख्स ने एलिगेटर पकड़ा है और उसने किसी ने गर्दन ला दी है। गर्दन है ही नहीं। जनाब ने एलिगेटर पकड़ा, गर्दन गई, खत्म। मजा इधर क्रोकोडाइल भी देखते हैं। किधर है? मुझे तो नजर भी नहीं आ रही। हाँ वो देखो रियान, तुम्हारा भाई किधर है? रियान तुम वहाँ क्या कर रहे हो? अंधे वो देखो, वो सामने बैठा हुआ पत्थर पे। किथे है? ओ नकली है। नकली है। भाई आगे जा रहे हैं अभी। ये सामने और भी चीजें हैं। ये चेक करें। भाई ये ऐसे खड़े जिस तरह किसी को रोटी नहीं दी होती थी घर वालों ने। वो ऐसे मुंह सुझा खड़ा होता है। सेम टू सेम ऐसे ही लग रहा है। आगे जा रहे हैं, आगे चलते हैं। आगे पार्क नजर आ रहा है, उसमें सीधा ही जा रहे हैं। इसमें भाई अंधेरा अंधेरा, जिधर गुजरने की जगह ना उधर अंधेरा ही अंधेरा सारा। मैं दिखाता हूँ आप लोगों को, जरा चेक करने। यहाँ पे जानवर भी हैं। कितने ज्यादा खरगोश सारे इकट्ठे होकर बैठे हैं, पार्टी कर रहे हैं। एक और जानवर भी है इधर। ये देखो आगे, जैसे मैं कह रहा था ना, आगे अंधेरा है। पीछे वाले लोग पीछे वाली जगह में और इधर आगे वाली में फर्क है। बहुत ज़्यादा अंधेरा है इधर, रोशनी कम है उधर से। इधर एक और जगह भी है, चेक करें। इधर झूले लगाए हुए छोटे छोटे से। इधर बैठने की जगह भी है। बाकी ये ट्रेन में भी चलाते होंगे शायद। बाकी आगे जा रहे हैं, फिर मैं आगे दिखाता हूँ आप लोगों को। मैं दिखाए थे, ये चेक करें। हैं थोड़े से, लेकिन चलें आगे चलते हैं। अब वही ट्रेन है। ये चेक करो, बांस के पौधे। यहाँ पे वैसे ही बांस की भी बनाई हुई है, और झूले वैसे ही जैसे पीछे दिखाई थे वैसे ही और झूले भी। चेक करें, वापसी लेके दिखाऊंगा आप लोगों को। ये देखो डस्टबिन बड़े कलास के बनाए। यहाँ पे और भी झूले हैं, टेम्पोलिन भी है इधर। भाई यहाँ पे हॉर्स भी हैं,
हॉर्स राइडिंग करवाते हैं, तो शुरू में आप लोगों ने देखा होगा वीडियो के अंदर भी है इधर। चेक करो इतने ज़्यादा पौधे हैं, अपने नीचे रोशनी आने नहीं देते। चेक करो वैसे झूले और भी चेक करें। पीछे पीछे ज़्यादा रोशनी थी, इधर बिल्कुल भी रोशनी नहीं है। इधर क्रिकेट ग्राउंड भी है, ये चेक करें, पीछे बनाई भी है, ये चेक करें कि भाई है ना। इधर वैसे आम धूप में फिरे हैं, इधर फिरे, इधर थोड़ी मतलब सर्दी लगती है, सर्दियाँ ना भी इधर सर्दी लगती है। क्रिकेट पीछे है, ये पौधे भी लगे हैं इधर, ये चेक करो पौधा, इसका नाम कमेंट में बताएं। इधर धुंध धुंध नजर आ रही है, वो सामने चेक करें जरा, सामने भी नजर आ रही हो। बस स्टेशन पर चलते हैं, ये चेक करो यार, ऐसे लग रहा है जैसे हम पनामा के जंगल में आ गए हैं। अगर आप लोगों को नहीं पता तो जाके देखें मैन वाली डिस्कवरी पे, भाई ऐसा मज़ा है ना, मैं कहता हूँ सलाम भाई, जाके ऐसा मज़ा नहीं मिलेगा। सस्ता आ जाए किधर आके देखें, ये चेक करें, अभी दिखाता हूँ आप लोगों को आगे। मैं कहता हूँ ऐसा मज़ा आएगा ना, दिल आप लोगों का गार्डन गार्डन हो जाएगा। पहले पीछे दिखाया आप लोगों को, उससे भी अच्छा लग रहा है, एकदम मज़ा ज़रूर आएगा आप लोगों को। वही पनामा के जंगल दोबारा से आ गए हैं, सामने चेक करें, अंधेरा ही अंधेरा, इतना नहीं है लेकिन असल में देखने में बहुत ज़्यादा अंधेरा है इस हिसाब से। तो एक पूरी खाता हूँ, जैसे पनामा का जंगल क्रॉस करने लगे हैं, चेक करें, मतलब नहीं चेक करने चित्र मुर्ग। उन्हें मेरे को खिलानी लाते। खाना खाने लगे हैं, खाना खा के मिलता हूँ आप लोगों से। खाना खा लिया, अभी थोड़ी सी मस्ती करने लगे हैं, दिखाता हूँ आप लोग। टांगे फोल्ड करना ना नीचे से, बेटा घुटना थोड़ा, घुटने बैंड करो, नीचे से घुटने बैंड करो। गुदगुदी शुरू हो गई है। बस यानी कि अम्बल जो करना और रद्दम बस करें। चलो दबा के रखना है, आराम से और जिसमें ये इस पार्क के बानी है, ये इनके बारे में कुछ लिखा हुआ है। अभी हम लोग जा रहे हैं यहाँ से बाहर और जा रहे हैं आप लोग की, वहाँ जाके मिलता हूँ आप लोगों से। हम लोग पहुँच चुके हैं आप लोग की, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। हम लोग इधर आए फिश खाने, ये चेक करें पीछे,
Scream like everybody can see what it's all about. I don't be front. There's no acting with me. It's all real. It's your boy. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Pull up on you like agency. Teta asrat manfi. Tuj mein dar hai, I can sense it. Left you bloody just immenses. Fuck around till you come to your senses. My future. इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करें।